और असाइनमेंट कोईजी डी बी मिड टर्म फाइनल टर्म में कितने कितने होने चाहिए कि आप पास कर सकें ये सारी चीज़ें इस वीडियो में इंशाल्लाह उससे पहले एक चीज़ है कि जिसका भी कोई पेपर मिस हो गया था वो लाजमी तौर पर उसको सब्सक्राइब रीशेडूल कर लें ताकि पेपर जो है ना उसका ज़ाया ना हो जाए और आप मिड टर्म में अगर वो पेपर ज़ाया हो जाता है यानी आप देते ही नहीं हैं तो वो सब्जेक्ट लाजमी तौर पर फेल ही होगा और उसकी लास्ट डेट अप्लाई करने की अट्ठाईस है उनतीस को पेपर होगा ये एक अनाउंसमेंट है आपके लिए अब आ आज जरा आज के टॉपिक के ऊपर के आपने कैसे खुद कैलकुलेट करना है कुछ चीजों का रिजल्ट आपके सामने आ चुका है और जब फाइनल टर्म आपका पेपर होगा तो उसमें इस तरह कितने एमसीक्यूज और बाकी जो शार्ट और लॉन्ग क्वेश्चन इस कदर होंगे और उसमें नंबर भी यहाँ पे आप देख सकते हैं अब आ आज जरा एक मैंने आपके लिए कैलकुलेटर तैयार किया है और उसके लिए सबसे पहले तो आपको हर सब्जेक्ट में जो असेसमेंट स्कीम है ना वो आप देख लेंगे अपने सब्जेक्ट में जिसका भी आप कैलकुलेट करना चाहेंगे मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ एक सब्जेक्ट किसी भी सब्जेक्ट को आप क्लिक करें और उसके नाम के टाइटल को उसके अंदर आप जब जाएंगे तो आपको इस साइड के ऊपर जो सब्जेक्ट के मेन्यूज हैं उसमें आपको असेसमेंट स्कीम नजर आ जाएगी और ये हर सब्जेक्ट के लास्ट में दी होती है ये वाला क्लिक करेंगे असेसमेंट स्कीम तो हमें ये आ जाएगी और हमें पता होगा कि हमारा जो रिजल्ट है उसमें कौन कौन से पोर्शन से कितना कितना चीजें वो ऐड होंगी अब ये मैं चीजें सारी इकट्ठी करके ले आऊ यहाँ पे यहाँ पे देखा है दो परसेंट की जी भी है।, ये सब्जेक्ट में हो सकता है हो सकता है कि किसी में असाइनमेंट हो ही ना तो वहाँ पे क्विज का पोर्शन ज्यादा होगा तो ये आपने सब्जेक्ट वाइज चेक करना है कि किस में कितनी चीजें होंगी अब आ जाए जरा नीचे तो आपकी जो एक्टिविटीज़ है वो चार किस्म की हैं पांच उसमें असाइनमेंट क्विज जी कुछ में हो सकता है कि सिर्फ क्विज हो असाइनमेंट कोई ना हो मैं आपको एक सब्जेक्ट की एग्जाम्पल दे रहा हूँ बाकी चीजें आपने खुद देख लेनी है अपने सब्जेक्ट के हिसाब से मिड टर्म फाइनल टर्म इसमें जो यहाँ पे असेसमेंट स्कीम है उसके हिसाब से चार परसेंट की असाइनमेंट चार परसेंट की क्वीज दो परसेंट की जीडीबी तीस का मिड और सिक्सटी का फाइनल है अब आधी एक्टिविटीज असाइनमेंट बाजू का दो होती हैं तीन भी हो सकती हैं क्विज चार भी हो सकते हैं तीन भी हो सकते हैं उस हिसाब से मैंने यहाँ पे कुछ डाटा लिख लिया है और एक चीटी भी अगर होगी तो पाँच नंबर की है और दो होंगी तो फिर दस नंबर की हो जाएंगी मतलब जितनी एक्टिविटीज वहां पे होंगी उस हिसाब से अपने हर सब्जेक्ट को तो देख लेना है मिड टर्म में जो पेपर होता है वो थर्टी नंबर यानी थर्टी एट और फोर्टी का अठतीस अच्छा और चालीस नंबरों का होता है या चालीस का होगा या अठतीस का होगा मैक्सिमम अठतीस का ही होता है जो फाइनल टर्म है आपका ये होगा साठ नंबर का तो ये स्टैंडर्ड एक्टिविटीज हैं जिस जो आपके आती हैं अगला जो पोर्शन है यहाँ पे जो ग्रीन है वो है अब टेन यानी आपने उसमें से कितने नंबर लिए अब हम एक सब्जेक्ट ये देखते हैं और फिर उसमें देखते हैं कि कितनी हमने चीजें ली हैं ताकि हमें अभी जो है इस स्टेट के ऊपर आइडिया हो जाए अभी एक एक असाइनमेंट भी आ सकती है और कोई मजीद भी आ सकता है तो जैसे पांच सौ चौबीस का हमने लिया था, और देखते हैं कि में कितने हैं और अब तक हमने कितने नंबर लिए हुए हैं यहाँ पे अभी एक असाइनमेंट है बीस नंबर की और उसमें से पंद्रह नंबर है हम उसी हिसाब से यहाँ पे लिख लेते हैं एक असाइनमेंट बीस नंबर की है और उसमें हमने लिए हुए हैं पंद्रह और पंद्रह नंबर्स का जो चार परसेंट है वो ये कैलकुलेटर है यानी फार्मूला लगाया हुआ है रिक्वायर्ड तो हमने ये लगा लिया है छह नंबर बनते हैं अब आ जाएं जाए के ऊपर कि इसके क्विज़ पाँच के कितने हैं ये कुइज़ के ऊपर हम आ गए हैं पाँच के इसके अब तक जो हैं वो आ, वैसे तो चार क्विज़ होंगे अब तक जो हैं वो आ, दो गुजरे हैं और आठ और तीन उसमें से ग्यारह नंबर हैं ग्यारह नंबर यानी बीस में से ग्यारह नंबर आए हैं अभी तक ये एक्टिविटीज है ये इसके बाद जब आप मजीद आ जाएंगी तो फिर आप उस हिसाब से देखेंगे बीस टोटल हैं और इसमें नंबर आए हैं हमारे आठ और तीन ग्यारह नंबर ये ग्यारह हैं और ग्यारह का आठ जो बीस आ, चार परसेंट है वो चार पॉइंट चार नंबर बनते हैं जीडीबी देख लेते हैं क्या इसमें कोई जीडीबी भी है तो जीडीबी डी यहाँ पे इस सब्जेक्ट की फिलहाल नहीं आई तो हम उसको कैलकुलेटर के ऊपर कर देंगे वैसे पाँच नंबर की होती है यहाँ पे मैंने अब जी, जीरो कर देता हूँ तो ज़ीरो का मतलब फिर उसमें जीरो ही आएंगे। अब मिड टर्म भी आना है फाइनल टर्म भी आना है तो यहाँ पे अठतीस में से कितने नंबर आप एक्सपेक्टेड कर रहे हैं और यहाँ पे कितने कर रहे हैं तो ये यह यहाँ पे लिख के आप कर सकते हैं यहाँ पे ये यह जो अभी तक एक्टिविटीज़ हैं एक्सपेक्टेड मैंने लगाई थी ये तो जेनवन है असाइनमेंट कोई जी का ये अब तक जो रियल आ चुकी है पिक्चर वो आपके सामने है मिड टर्म का रिजल्ट आने वाला है फाइनल का अभी आपने देना है पेपर तो आपको एक टारगेट मिल जाएगा कि आपने कितने नंबर लेने हैं यहाँ पे मैं बता दूं कि यहाँ पे जो आपका ना स्कोर 50 होना चाहिए उससे जो कम है वो फेल होगा एक तो बाकी जो क्वीज है उसके ऊपर आपको फोकस करने की जरूरत है कि उसमें से अच्छे नंबर आए अब मिड टर्म में आप अगर करते हैं तीस फर्श करें आपका अठतीस में से तीस आ जाता है या पच्चीस भी आ जाते हैं पच्चीस लिख लेते हैं क्योंकि अठतीस में से तीस कुछ स्टूडेंट को हो सकता है कि ज्यादा लगे ये पच्चीस ठीक है और फिर बाकी बचता है आपका फाइनल टर्म तो ये साठ में से पैंतालीस को अगर हम पचास करते हैं पचास से भी हमें ज्यादा करने पड़ेंगे तो ये जो है वो उनचास दस बनते हैं तो जो फ्रैक्शन हैं वो इसको पूरा कैलकुलेट किया जाता है तो इस हिसाब से ये आपके पचास नंबर होंगे इतने में से तो फिर आप इसको पूरा कर लेंगे यानी आपका ये पास कैलकुलेट हो जाएगा तो अब जरूरत इस बात की है एडवांस में बताने की कि एक तो ये असाइनमेंट्स हैं या क्विज़ बाकी आने वाली हैं है, दो दो कम अज कम दो दो होंगे एक एक तो होगा ही हो तो जो बाकी रहते हैं उसमें आप अच्छे नंबर ले सकते हैं फर्ज करें आ, जो बाकी यहाँ पे क्विज़ है इसको हम देख लेते हैं या क्विज़ है इसमें मैंने आपको दिखाया था कि दो हो चुके हैं दो बाकी हैं ठीक है तो जितने क्विज में से अच्छे नंबर हो जाएंगे यहाँ पे हमें जो फाइनल में या मिड टर्म में है वो अगर थोड़े से काम भी हो जाएंगे तो बढ़ जाएंगे अब चार क्विज़ अगर हम करते हैं यहाँ पे उसके 40 नंबर बनेंगे टोटल और 40 में से हम अगर ले लेते हैं 25 इतने तो लिए जा सकते हैं आसानी से पच्चीस ठीक है ये दस बन जाते हैं और ये चौवन के ऊपर चला जाता है तो इसका मतलब है कि हमारा जो बर्डन है वो कम हो जाएगा और फिर अगर हम फाइनल में काम भी थोड़े से कर लेंगे तो वो हमारे जो है ना वो बाद बन जाएगी और थोड़ी सी आसानी हमारे लिए हो जाएगी यहाँ पे देखें ठीक है क्विज असाइनमेंट को क्विज में ना कीजिएगा जो जी डी भी आने वाला है अगर उसमें से आपके कम से कम ढाई तो ही जाते हैं तीन भी आ जाते हैं तो भी वो एक नंबर आपका बनता है तीन में से अगर आप लेते हैं तो ये जैसे जैसे अब अब आ जाए के अगर इनमें से ज्यादा आ जाती हैं यानी असाइनमेंट या अगर एक और आ जाती है और वो नंबर हो जाते हैं आपके 40 और 40 में से आप ले लेते हैं 25 तो हमारी जो परसेंटेज है वो बढ़ती जाएगी और फिर हमारा जो आ, जो सी है वो बनेगा अब आ जाए थोड़ा सा मैं आपको सी दिखाता हूँ वो हम मिल जाएगा रिजल्ट के ऊपर ग्रेड बुक में अगर हम जाते हैं और वहां पर हमें सी कैलकुलेटर मिल जाएगा आप देख सकते हैं कि कितने नंबर अगर आपके आते हैं तो कितने आपके आएंगे ठीक है जी ये है इस तरह का सब्जेक्ट इसमें तो पहले से लिखी हुई है ये ऐसे ही है यानी कि प्री रिक्वायर्ड लिखा हुआ है यानी कम अज कम पचास होंगे तो भी पास होगा डी में पास होगा अब इससे ऊपर जितने जितने आपके जाते जाएंगे तो आपका सी जो है ना वो उतना ही बढ़ता जाएगा ठीक है यहाँ पे हम लिख लेते हैं ठीक है ये उन सब्जेक्ट का है ये जो सब्जेक्ट्स हैं यहाँ पे आप उनको देख सकते हैं अगर उसमें से इतने नंबर आपके आ जाते हैं तो फिर कितना कितना आपका ग्रेड किस -किस आप फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही और सिंपल एक तो यह है, तो तो है।, है परसेंटेज से कि कितने परसेंट एज होंगे यहाँ पे सेम फार्मूला है सभी में ठीक है आप देखें तो मुश्किल नहीं है मैंने यहाँ पे आपको सारा बता दिया करके तो ये कैलकुलेटर आपके लिए फायदेमंद है आपको टारगेट जो आपके सामने है उसको चेज़ करने के लिए वीडियो यहाँ पे खत्म कर रहे हैं जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगली बहुत सारी वीडियो आपके लिए इंशाल्लाह शेयर करेंगे ख्याल रखिएगा